अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। चैनल पे नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को पुश करें ताकि आपके पास आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन हर वक्त मिलता रहे और आपके पास ऐसी वीडियो आती रहे। और अगर किसी ने कोई सवाल जवाब करना है किसी भी मशीन के हवाले से, पावर टूल के हवाले से, तो कमेंट्स में पूछ सकता है।
अब हमें दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह अगली वीडियो में हाजिर होंगे कोई नई चीज़ लेके आपकी खिदमत में। अपना ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। जब तक के लिए खुदा हाफिज़।